आज का क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कहाँ पर स्थित है। आपके ऑप्शन इस प्रकार हैं। ए कानपुर में, बी बेंगलोर में, सी नई दिल्ली में, डी कोलकाता में। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी कोलकाता में। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।